जी भजन, ये जानवर देखें, ये 10 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह, 9 फीमेल और 1 मेल हैं। और आप देखें, जिस दोस्त को चाहिए ना रब्ता करें, इंशाल्लाह मेरे भाई आपको आल पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी मिल जाएंगे। आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद भी आप आ सकते हैं। नकोड़ा देखें, इस जानवर का ना डी शेप में माशाल्लाह जानवर आ रहा है, प्योर और अच्छी क्वालिटी का है। और लोकेशन डेरा गादी खान है, जमपुर रोड, शोरा पुल, मुंद्रा गोट फार्म लोकेशन है। नंबर हमारे वीडियो में मौजूद है, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करके ना आप आ सकते हैं। अगर 2025 की कुर्बानी के लिए आपको मुंदरे चाहिए या कुर्बानी के लिए मुंदरे चाहिए ना, तो आप आएँ इंशाल्लाह। पाकिस्तान के जितने गोट फार्म है आपको 10 to 12 हज़ार इंशाल्लाह आपको मुंद्रा गोट फार्म पे आपको जानवर आपको इंतहाई मुनासिब आपको मिलेगा। बड़े प्रेगनेंट बड़ी भेड़ें चाहिए, वो भी बच्चों वाली भेड़ें वो भी आपको मिलेंगे। हर कैटेगरी का हर तरह का अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर मिलेगा, जैसा लेंगे वैसा जानवर मिलेगा। बाकी ये आपके सामने मुंदरे भी खड़े हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुंदरे भी आपको आसानी से मिल जाएंगे।